आज हम लोग करने वाले हैं एक हॉरर रिचुअल चैलेंज। अरे मैया फिर से भूत, मैं भाग जाऊंगा। अरे लियो, तू इतना डरता क्यों है यार? बाल बच्चे वाला आदमी हो साहब, समझो बात को। खोलो। खोल रहे हैं चिटकू। खोला है भाई, ये भी बताओ। अरे कुछ नहीं हो रहा है भाई, हम सब भूत भूत खेलने वाले हैं। भूत देख के सूसू निकल जाती है। अरे यार तू ही अपने पापा को समझा यार। ठीक है, समझाता हूँ। पापा चूचू मत करना, सारे नमूने जिंदगी में मुझे ही मिले। ये पापा। आज हम करने वाले हैं 11 माइल्स हॉरर रिचुअल।